छिंदवाड़ा में 23 बच्चों की मौत हो गई जहर पीने से। कांग्रेस पार्टी लगातार विरोध कर रही है, दोषियों पर कार्रवाई की मांग कर रही है, स्वास्थ्य मंत्री का इस्तीफा मांग रही है और इसी के चलते अब सड़कों पर कांग्रेस पार्टी उतरी हुई है। हम जो है यहाँ पर मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री, कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और राज्यसभा सांसद दिग्विजय सिंह भी मौजूद हैं। सर, अभी तक किसी बड़े नाम पर कार्रवाई नहीं हुई है, डिफेंड करते रहे स्वास्थ्य मंत्री इसी कफ सिरप को जो जहरीला निकला। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि जो स्वास्थ्य मंत्री इस जहरीले पदार्थ को डिफेंड कर रहा हो, बचाव कर रहा हो, उससे इस्तीफा नहीं लेना चाहिए क्या? अब तो सर ये कहा जा रहा है कि चूंकि तमिलनाडु की कंपनी है तो जिम्मेदारी भी वहीं की है। ये मैंने कहा ना, पहले हम पर तो आरोप लगाते हैं ये राजनीति कर रहे हैं, और वो क्या कर रहे हैं? बीजेपी क्या कर रही है? आंकड़े भी छुपाए जा रहे हैं सर। 24 बच्चे मारे जा चुके हैं, अलग अलग तरह के आंकड़े आ रहे हैं, लगातार छुपाया जा रहा है। बिल्कुल छुपाया जा रहा है, और भाजपा रूल स्टेट में ही आ रहा है। ये सारी दवाइयाँ बिक रही हैं, राजस्थान में भी हो रहा है। ज़्यादातर जो बच्चे हैं सर गरीब परिवार के थे, लेकिन उचित मुआवजा भी नहीं मिला। आप चाहते हैं कि उन्हें उचित मुआवजा भी मिलना चाहिए। सर, गुजरात की भी 2 कंपनियां ऐसी पाई गई हैं जिनमें जो रसायन था, डीईजी था, वो भी तय मात्रा से बहुत अधिक था। आपको लगता है कि जैसी कार्रवाई तमिलनाडु में हुई वैसी कार्रवाई वहाँ भी हो? करना चाहिए, मध्य प्रदेश पुलिस को वहाँ भेजना चाहिए, गुजरात। तो यहाँ पर दिग्विजय सिंह जो कि कैंडल मार्च लेकर के निकल रहे हैं, उनका साफ तौर पर कहना है कि राजनीति जो है अब बीजेपी कर रही है इस पूरे मुद्दे पर। तमिलनाडु की जहाँ तक बात है, उन्होंने कहा कि कार्रवाई बराबर होनी चाहिए। गुजरात में भी जहाँ पर 2 कंपनियों के जो सैंपल गलत पाए गए हैं, जिनमें रसायन जो जहरीला है उसकी मात्रा ज़्यादा पाई गई है, उन पर भी कार्रवाई होनी चाहिए। आप देख सकते हैं कि जीतू पटवारी भी यहाँ पर कैंडल मार्च लेकर के निकल रहे हैं और पूरा कांग्रेस की जो प्रदेश की इकाई है वो कैंडल मार्च लेकर के सड़कों पर उतरी हुई है और कहीं ना कहीं न्याय की बात कर रहे हैं कि जो परिवार जिन्होंने अपने बच्चे खोए हैं उनको न्याय मिलना चाहिए, दोषियों पर सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। कैमरा पर्सन होमेंद्र देशमुख के साथ अंबुज पांडे, एबीपी न्यूज़ भोपाल।